ओ माय गॉड, दिस इज इनसेन। दोस्तों, आपने कभी दो सूरज देखा है एक साथ? आज आपको दो सूरज दिखाता हूं। करता छदाई नहीं तू बैठा दुनिया भलाई सच्ची तेरे पिछे बल्ली टॉट भलाई फिर नवी गड्डिया कढ़ाई दे के चल हुण चलिए तेरे की प्लान नहीं दे दे सानू भी तो टाइम नहीं लद्दे सुर में ना नैन नहीं मैनू बड़ा कुछ कह नहीं बड़ा कुछ कह नहीं।